मावठ की बरसात से किसानों को हुआ फायदा, देर रात तक हुई झमाझम बारिश। शाहाबाद उपखंड मुख्यालय सहित समूचे उपखंड क्षेत्र में शुक्रवार रात 8 बजे से बरसात का दौर शुरू हुआ। बरसात की शुरुआत मेघ गर्जना के साथ हुई, जो लगभग आधे घंटे तक तेज बरसात होती रही। वहीं शाहाबाद कस्बे में देर रात तक रुक कर हल्की एवं तेज बरसात होती रही। मावठ की बरसात होने से किसानों को फसलों में काफी फायदा होने की उम्मीद है। वहीं एक तरफ किसानों को ये है डर भी सता रहा है कि अगर ओले गिर गए तो किसानों की फसलें चौपट भी हो सकती है। बरसात होने से किसानों को जहां फसलों के अच्छे होने की उम्मीद है, वहीं अब फसलों में पानी नहीं देना पड़ेगा। वहीं कई जगह नदी नालों में भी पानी आ गया है, जिससे जलस्तर भी बढ़ जाएगा। TV1 न्यूज के लिए शाहाबाद से भुवनेश भार्गव की रिपोर्ट।